देखो हम आपकी शिकायत लिख रहे हैं, आप लोगों की जो समस्याएं वो लिख रहे हैं। हम अधिकारी से भी बात करेंगे और जो भी हमें लगेगा जिनसे भी हमें बात करना है उनसे बात करेंगे, आपका काम होगा। लेकिन हमें अगर जरूरत पड़ती है कि जैसे मान के चलो कि आप लोगों की, तो क्या आप लोग हमारे साथ में खड़े नजर आएंगे? आपके लोग आएंगे नहीं आप लोगों के साथ हमारी संस्था, हमारी समिति काम करेगी, हमारी टीम आपके साथ खड़ी रहेगी। जैसे कि एक एक करके अपनी अपनी समस्याएं लिखा दीजिए आप। इसके बाद हम ज्यादातर नगर पालिका की ही समस्या है ना?